ऐसे नहीं होता वकालत, प्लीज डोंट रेज योर वॉइस, आई कैन ऑल्सो शाउट। मैडम ये इस तरीके से पिटीशनें नहीं फाइल होती हैं कि हम आज नहीं पढ़ के आए थे इसलिए विड्रॉ कर ली, आज पढ़ के। सॉरी मैडम, दिस इज नॉट, दिस टाइप ऑफ प्रैक्टिस कैन नॉट बी अप्रिशिएटेड। फाइन मैडम, फाइन, दैट्स राइट। मैडम जी सुनिए, जब हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि पढ़ के आए, अच्छे से मेहनत करें, तो आप लोगों को बुरा लगता है। अभी आप कहते हैं सर हम उस समय तैयार नहीं थे इसलिए हम आज तैयार होके आए। डॉक्यूमेंट है ये, दिस इज नॉट अ प्ले ग्राउंड कि जब भी आएंगे कुछ भी आएंगे करेंगे। सॉरी मैडम, दिस इज अ कोर्ट ऑफ लॉ। ज्यादा तेज बोलने से तो आपको मालूम होना चाहिए मेरी आवाज आपसे बहुत ज्यादा तेज है। मैडम ये आप लोग बहुत गलतफहमी में है कि आवाज तेज करेंगे तो यहाँ से कुछ मिल जाएगा। यहाँ से आपको एक ही चीज मिल सकती है, उसी तेज आवाज से, उससे डबल तेज आवाज में जवाब। मैडम कुछ दूसरे बेंच के भी वकील बैठे हैं, उनके चेहरे के इंप्रेशन से दिख रहा है मेरे को कि क्या इंप्रेशन कैरी कर रहे हैं। मैडम आप तो उसमें वॉच कर रही थी प्रोसीडिंग्स। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बहस कर दीजिए ना, हमें काम है। मैडम बहस कीजिए, आज अभी तो आप खड़े हैं ना कोर्ट में, और क्या। अच्छा तो फिर आप एक मुकदमा क्यों लगाते हो, उससे अगर बहस नहीं करनी तो आप कह रहे हैं माय लॉर्ड्स ऑर्डर्स। अरे आप बताइए क्या केस, आप केस नंबर कौन सा? 39 बताइए सर, बताइए। है ना? कौन सा ऑर्डर है मैडम? मैडम आपको तो स्टैट्यूटरी रेमेडी अवेल करने की लिबर्टी के साथ खारिज हुई थी, फिर क्या हुआ इसके बाद? तो मैडम ऐसे थोड़े पिटीशन बहस होती है। मैडम प्लीज फर्स्ट ऑफ ऑल सेटिस्फाई मी that multiple writ petitions and piecemeal for a similar relief are maintainable, क्योंकि हमने पहले पढ़ा नहीं था। अभी भी आप सरकास्टिक रिमार्क की आप ऑर्डर कर रहे तो बहस करते, तो पहले तो आप जस्टिफाई करो सर हाउ दिस सेकंड पिटीशन इज मेंटेनेबल। मैंने कहा था टू अवेयर द स्टैट्यूटरी रेमेडी, हाउ कैन यू फाइल अ सेकंड रिट पिटीशन? तो बताइए ना। मैडम प्लीज, I am reading out the order. Admittedly, the trust in question, that is so and so, is a private trust, and counsel for the petitioner could not point out the authority of collector to look into the affairs of the private trust. Accordingly, counsel for the petitioner seeks permission of this court to withdraw this petition with liberty to avail the statutory remedy available to the petitioner or worshippers. आप तो another application I came up with, I filed this petition. Another application after this order, we had moved in another application. कलेक्टर साहब के पास फिर से with all the annexes by this. Sorry madam, it is not maintainable sir. This is the collector, मतलब kindly आप पहले मैं कुछ ऑर्डर कर रहा हूँ क्या? मैडम kindly see annexure number P7. हाँ जी मैडम kindly see हमने एक एप्लीकेशन दी, वहाँ से विड्रॉ हो गई with the filed by this खसरा नंबर, that कि हम इसमें खसरा नंबर को हमने पार्टी क्यों बनाया, and कलेक्टर को हम क्यों कह रहे हैं कि this is the public trust. kindly see the P7. मतलब इसमें जो सतीश मंदिर ट्रस्ट PA उसमें 90 और उसमें 56 पे खसरा नंबर है 409, उसमें श्री जगदीश नारायण मंदिर की ट्रस्ट और प्रबंधक है जिला मंदिर। मैडम ये इस तरीके से पिटीशनें नहीं फाइल होती हैं कि हम आज नहीं पढ़ के आए थे इसलिए विड्रॉ कर ली, आज पढ़ के आए। मैडम ऐसे नहीं होता वकालत, प्लीज डोंट रेज योर वॉइस, आई कैन ऑल्सो शाउट। If I have stopped shouting, that doesn't mean that I have given you a license. Forget about that. How this writ petition is maintainable because you are not ready with the petition at the earliest.
Sorry, madam, this is not, this type of practice cannot be appreciated. Fine, madam, fine. That's right. That's right. That's right. Tell me that every application will give you a fresh cause of action. आपने कुछ भी कह दिया तो that doesn't mean that it will become a law. आज बताइएगा कि every fresh application will give a fresh cause of action. ऐसे में तो हो गया, endless process हो गई. हम कहाँ जाएं? मुझे नहीं मालूम, ये वकीलों का काम है, मेरा काम नहीं है. हमने तुमको कई मैडम जी सुनिए, जब हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि पढ़ के आए, अच्छे से मेहनत करें, तो आप लोगों को बुरा लगता है. अभी आप कहते हैं सर हम उस समय तैयार नहीं थे, इसलिए हम आज तैयार होके आए. फाइन फाइन मैडम, दिस इज नॉट मेंटेनेबल. सॉरी. नो सॉरी, आप बहस करते रहिए, मैंने ऑर्डर अभी डिक्टेट नहीं किया है. नई एप्लीकेशन फाइल की और उसके लिए आपने 30 डेज का वेट किया तो इसलिए राइट. by the High Court, given by the High Court. हमने उसके सारे खतरा नंबर भी फाइल किए. राइट. Collector can investigate this application. Anything, one or ten. I think I can. जी. Page number 80. This is section of collector. मैडम मुझे मालूम है पब्लिक ट्रस्ट में उसका जुरिसडिक्शन है. आपने पहली बार उसको प्राइवेट ट्रस्ट बोला था. मैडम मैं भी चिंता मत कीजिएगा, मैं पूरा रिकॉर्ड बुलवाऊंगा. मैं क्यों नहीं ऑर्डर डिक्टेट कर रहा हूँ. आई विल कॉल द रिकॉर्ड, आई विल चेक ईच एंड एवरीथिंग एंड देन आई विल डिसाइड. जो भी है डॉक्यूमेंट है, ये दिस इज नॉट अ प्ले ग्राउंड कि जब भी आएंगे कुछ भी आएंगे करेंगे. सॉरी मैडम, दिस इज अ कोर्ट ऑफ लॉ एंड ओनली द कोर्ट ऑफ लॉ, ओनली द लॉ वुड प्रिवेल, नथिंग एल्स. आप लोगों को जब हम कहते हैं हाफ बेक पिटीशंस मत फाइल करें, आप लोगों को बहुत बुरा लगता है. और फिर जब आपसे पूछते हैं कि भाई सेकंड हाफ बेक पिटीशन कैसे मेंटेनेबल है, उसके लिए आपका प्रिपरेशन नहीं है. आपके वर्बल आर्गुमेंट से फर्क नहीं पड़ता मैडम मुझे. और ज्यादा तेज बोलने से तो आपको मालूम होना चाहिए मेरी आवाज आपसे बहुत ज्यादा तेज है. Forget about that. How the second petition is maintainable? This is the pure legal question. मैंने एप्लीकेशन फाइल की है इसलिए मेंटेनेबल है. फाइन, गिव मी द लॉ. Give me the law. Give me the law. क्या ओके? आज भी वही हाल जैसा पिछली बार था, तब आज भी वही हाल. आप लोग ये सोचेंगे मैडम, ये आप लोग बहुत गलत फहमी में है कि आवाज तेज करेंगे तो यहाँ से कुछ मिल जाएगा. यहाँ से आपको एक ही चीज मिल सकती है, उसी तेज आवाज से, उससे डबल तेज आवाज में जवाब. आपके एक साथी ने मेरे को 1 महीने पहले कहा था ओपन कोर्ट में सब प्रश्न मत पूछा करें, तो हमने कहा ठीक है हम बंद कर दे रहे पूछना. और हमने धीरे धीरे बंद कर दिए. वर्चुअली नेग्लिजिबल क्वेश्चंस आ रहे हैं आजकल. 1 महीने से आप देख लीजिएगा. मैं नाम भी बता सकता हूँ उन वकील साहब का, उन वकीलों का भी नाम बता सकता हूँ जिनके प्रेजेंस में उन्होंने बोला था. और अब आपसे अभी भी आपको ये कानून नहीं मालूम है कि आपकी सेकंड पिटीशन कैसे मेंटेनेबल है. मैं क्या करूं उसके लिए? Why should I give time? Hardly matters, madam. अब मैडम ये उसकी पुरानी फाइल बुलाओ. I will go through the file. मुझे लगेगा यहाँ. अब मैडम मैं अपने चैम्बर में देखूंगा, उसको नहीं सुन रहा आपको. बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है. मैडम कुछ दूसरे बेंच के भी वकील बैठे हैं, उनके चेहरे के इंप्रेशन से दिख रहा है मेरे को कि क्या इंप्रेशन कैरी कर रहे हैं. रियली बैड. मैडम आप मुझे ये बताइएगा कि हाउ द सेकंड पिटीशन इज मेंटेनेबल merely because you have filed a fresh application.